ये हैंडपम्प है पावर हाउस के पास वार्ड नंबर 2 में। इसको जो है ठीक हो रहा है। इसका जो किसी ने ट्रक मार दिया है या इसमें कोई वाहन दुर्घटना में हो गया है ये हैंडपम्प। आप देख सकते हैं इसकी लाइन टूट चुकी है। हम लोग इसको अच्छे से ठीक करेंगे।